दोस्तों, तो आज के इस नई वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि अगर आपके पास Oppo Reno 13 Pro 5G स्मार्टफोन है और उसमें कॉल लगाने पर आवाज़ नहीं आ रही है तो इस प्रॉब्लम को ठीक कैसे करें। तो सबसे पहले सेटिंग ऐप ओपन करिए, फिर सेकेंड नंबर पे मोबाइल नेटवर्क का ऑप्शन मिलेगा तो इस पर क्लिक करिए। कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर सिम 1 और सिम 2 शो करेगा। जिस भी सिम पर कॉल लगाने पर आवाज़ नहीं आ रही है उसे सेलेक्ट करिए। जैसे कि मेरे सिम 1 पे प्रॉब्लम है तो इस पर क्लिक करते हैं। फिर सबसे नीचे में ऑपरेटर का ऑप्शन मिलेगा तो इस पर क्लिक करिए और ऑटो सेलेक्ट कुछ इस तरीके से ऑन मिलेगा तो इससे जो है वो ऑफ करिए। फिर ये थोड़े टाइम के लिए सर्चिंग लेगा, 10 से 15 सेकेंड के लिए ये सर्चिंग ले सकता है। फिर ऑटोमेटिकली हायर नेटवर्क पे सेलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद ऑटो सेलेक्ट को ऑन करिए। ये सारे सेटिंग्स अप्लाई करने के बाद फ़ोन के पावर बटन को टैप करके होल्ड करिए। रीस्टार्ट और पावर ऑफ का ऑप्शन आएगा तो फ़ोन को स्विच ऑफ करके ऑन करिए। जब फ़ोन ऑन हो जाएगा उसके बाद कॉल लगाने पर आवाज़ बेसिकली आने लगेगी।